finally बारिशों के बाद फर्स्ट चक्कर शाहपुर का मंडी का लगा लिया मैंने। लोरी तो जानते होंगे इस मंडी को अच्छी तरीके से। बाकी मैं 2026 के लिए जानवर देखने आया था जो कि कोई खास जानवर नहीं था। इतना ये एक टेढ़ा था, ब्रीडिंग के लिहाज से काफी अच्छा था और इसके पैसे भी अच्छे थे। 80,000 मांग लेते थे, मैंने 50,000 लगा दिया, ज्यादा ही लगा दिया था, लेकिन फिर भी उन्होंने नहीं दिया। बाकी क्योंकि जानवर कम था इसलिए उनके रेट काफी हाई थे। बाकी आगे मुझे एक काफी ही अच्छा चित्र नजर आया जो कि खीरा था और वजूद में काफी अच्छा था, हाइट भी अच्छी थी और पैसे भी इसके वजूद में काफी थे। मैं थोड़ा सा मंडी के अंदर गया तो मुझे छोटे बच्चे नजर आए चित्रों के, जो कि अच्छे भी थे कुछ और कुछ नहीं भी थे। किसी के फेस सही नहीं था तो किसी के कान सही नहीं थे। अब ये बच्चा अच्छा था लेकिन इनके पैसे ऐसे ही थे कि 1.5 लाख 80 मतलब के उतने की चीज में इतने ये पैसे मांग रहे हैं। बाकी आगे ये मुझे कुछ बच्चे अच्छे लगे थे जिनके पैसे 1.5 लाख से नीचे नहीं थे। ये इनके नखोरे वगैरह, इनका फेस ब्यूटी, कान में अच्छे थे। बाकी ये मुझे एक ठाड़ा नजर आया, बस मंडी में यही एक सस्ता था लेकिन इसमें अवेलेबल था, अगर इसके सींग ना होते तो। बाकी आगे मैं बच्चों की साइड भी गया तो भैंसें थी, सिर्फ पूरी मंडी खाली थी और भैंसों को भी ये नला रहे थे। ये अभी बारिश हुई है, सुबह भी बारिश हुई थी लेकिन ये फिर भी इनको नला रहे हैं और पूरी मंडी खाली थी। कोई जानवर नहीं था, बच्चा तो नाम कोई नहीं था। ये आपके सामने ही है सलाट रोस जो लोरियन वो जानते होंगे। बाकी लोरियन से ये भी कहना कि थोड़ी बहुत भी वीडियो अच्छी लगी है ना तो लाइक एंड फॉलो जरूर कर देना। बाकी थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।